हेलो गाइज, कैसे हो आप? सभी बढ़िया होंगे। तो देखिए, हेलो दोस्तों, हम पी रहे हैं दवा। हमको चल रही प्रॉब्लम, खांसी की समस्या ज़्यादा हो रही है हमें आजकल। तो देख, यह है लीवर टॉनिक सिरप, इसका नाम है। तो ये पिए हमने, तो देखिए बहुत ही अच्छी सिरप आती है। देख, समस्या सॉल्व करती है नहीं करती है, देखते हैं। तो देखिए, हमारी तबीयत सही नहीं चल रही है। हेलो दोस्तों, तबीयत हमारी कुछ ज़्यादा ही ख़राब चल रही है आजकल। बुखार चल रहा, खांसी, नज़ला, जुकाम। तो देखिए हेलो दोस्तों, आज की वीडियो है तक कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।